गाइस मैं खाना वाना खाने के बाद तो मेरा भाई आया था दही लेने। और दही आज के टाइम में मैं रात में लस्सी पी के सोता हूँ। दूध की जगह 1 गिलास दही का बनाता हूँ, बढ़िया खुद ही लस्सी बनाता हूँ, खुद पीता हूँ। हो गई हमारी 10 रुपये की दही। ये लो भैया 30 रुपये। तो गाइस दही मैं ले चुका हूँ, पैसे कटा रहा हूँ। ये देखो ये पड़ी मेरी दही आपसे अभी थोड़ी देर में। हेलो गाइस, जैसा कि तुम देख रहे हो तुम्हारा भाई आ चुका है। गाइस स्कूटी से हो गया था तुम्हारा भाई बहुत ज़्यादा परेशान, पैसा लगा लगा के। गाइस तुम्हारे सामने की बात है, कभी क्लिप के अंदर तुमने देखा होगा स्कूटी का तुम्हारा भाई ने कराया इंजन ऑयल चेंज। वो गाइस पूरा सड़ गया था साला दबा के, बहुत ज़्यादा मतलब काला हो गया था। काला भी हो गया था और स्कूटी में ऑयल था भी नहीं। मैंने इत्तेफाक से ध्यान करा, मैंने कहा चलो यार एक बार स्कूटी में ऑयल चेक कर लेते हैं। और तुम्हारा भाई आ चुका है घर। टाइम बज चुके हैं 8, 8:30 हो गए जबकि। और तुम्हारे भाई को लग रही है भूख दबा के, क्योंकि खाना पीना मैंने खाया हुआ है नहीं गाइस, देख सकते हो। अब तुम्हारा भाई पहले तो हाथ मुँह धो के थोड़ा सा फ्रेश हो ले, उसके बाद थोड़ा सा फ्रेश वगैरह हो गया हुआ तो टी शर्ट लोअर पहन के अपनी फॉर्म में आके मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। तो बने रहो तुम्हारे भाई के साथ, इसी तरह एक से एक नई नई चीज़ें देखने को मिलेगी। गाइस एक बात शिकायत है मुझे आपसे, थोड़ा सा सपोर्ट करो। तुम्हारा भाई मेहनत कर रहा है तो फल तो मिलना चाहिए ना। खैर मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं तुम्हारा भाई दही लेने गया था। 1 सेकंड गाइस, साउंड बंद करो पहले। तो गाइस तुम्हारा भाई गया था दही वगैरह लेने, बता दूँ मैं आपको, आप लोगों को पीछे वाली क्लिप भी पता ही लगी जाएगा। थोड़ा सा ऑफिस से आने के बाद मैं गया था थोड़ा सा मार्केट से मतलब यही सुबह ब्रेकफास्ट के लिए कुछ खाने पीने को वगैरह के लिए। तो हाँ भाई रात को ला के रख देता है जैसा भी होता है, क्योंकि सुबह मॉर्निंग में तो ऑफिस का टाइम का इस समय मिलता नहीं है। ऑफिस सुबह तो मॉर्निंग में उठना ही सबसे बड़ी मेरे लिए तो दिक्कत वाली बात है, क्योंकि तुम्हारा भाई रात को 1:30, 2 बजे तक सोता है। क्योंकि तुम्हारा भाई तुम्हें बताइए मोबाइल का तो आज के टाइम पे तो गाइस मोबाइल तो ऐसी चीज़ है कि इंसान का मोबाइल ना जाए, बस सब छोड़ जाए। मोबाइल तो एक तरह का गाइस, एक तरह मैं आप लोगों को बता दूं नशा है, नशा। सच बात है, फैक्ट बात है बिल्कुल। मोबाइल एक तरह का नशा है गाइस, क्योंकि मोबाइल के बिना कुछ भी नहीं है, कुछ भी। आज के टाइम पे इतना सा बालक भी होगा ना गाइस, मैं कह रहा हूँ दूसरों पे नहीं जा रहा, मैं अपने ही के बता देता हूँ। आप लोग सोच रहे हो कि पता नहीं क्या ज्ञान दे रहा है, सच बता रहा हूँ, फैक्ट बता रहा हूँ। आज के टाइम पे होता वाला बालक भी है ना तो मानेगा नहीं भाई। फ़ोन चाहिए, फ़ोन चाहिए, नहीं आग लगा देंगे। गाइस आज के टाइम पे बच्चों के पास फ़ोन होता है, तो फ़ोन भी भाई साहब कौन सा, ये नहीं कीपैड वाला, टच चाहिए, टच करके देखा। टच स्क्रीन वाले फ़ोन भाई, मज़ा भी नहीं कर रहा। तो गाइस बताना ये बात मेरी एकदम ठीक है भाई साहब। तुम अबे इतना बताऊँगा जब लोग शुरू कर दूँ। अबे गली में देख ले मेरे, सुबह सुबह गली के नुक्कड़ों पे बैठ जाएंगे, मैं ऑफिस जाता हूँ जब भी, और फ़ोन में लगे रहते हैं। मैम मिनी मिलीशिया, पंपर मैन, पता नहीं कौन कौन सी गेम है, मुझे तो नाम तक नहीं पता यार। भाई साहब बच्चों से पूछ लो, कोई गेम भी खेलनी हो ना टाइम पास वाली, कभी तुम्हारा टाइम पास भी ना हो तो बच्चों से पूछ लेना गेम कौन सी खेलनी है, भाई साहब पूरा रिजल्ट दे देंगे। तो गाइस आज के टाइम पे फ़ोन सबसे बड़ा कीड़ा है। अरे यार बच्चों को तो छोड़ो, हम ही देख लो। लेकिन ये है गाइस देखा जाए ना, क्योंकि पहले तो कुछ टाइम बाद भाई साहब फ़ोन तो ये अभी चले स्मार्टफोन वगैरह, पहले तो लैंडलाइन स्टार्टिंग की बात बता रहा हूँ, जो मतलब पहले की बात थी, स्टार्टिंग लैंडलाइन से ही हुई थी। मोबाइल तो अब चल गए, उसके बाद आए कीपैड वाले फ़ोन गाइस, उसके बाद लैंडलाइन चल गया, उसके बाद ये आईफोन, G5, मैक्रोमैक्स। लेकिन सबसे पहले मोबाइल में चला था भाई साहब, स्मार्टफोन के अंदर नहीं चला था, कीपैड वाले में चला था, नोकिया 6600। बहुत पुराना फ़ोन था, जिस टाइम पे उसकी इनकम थी स्टार्टिंग में
10,000 रुपये का कुछ था वो नेट फ़ोन, नोकिया 6600, बहुत पुराना फ़ोन है भाई साहब। आज उसकी तो कोई वैल्यू नहीं है। आज तो भाई साहब मोबाइल और मकान एक बराबर हो रहेगा। इस मोबाइल को हल्के मत लेना। खैर छोड़ो गाइस, में क्या तुम भी सोच रहे हो क्या मोबाइल वोबाइल की बातें करने लग गया। तो गाइस इसी तरह मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। तुम्हारा भाई लेने गया था लस्सी, और ये 2 गिलास लेकर पीएंगे लस्सी। इसने बनाई है मेरे लिए लस्सी, ब्रदर ने आज यही है, और तुम्हारा भाई पिएगा लस्सी। तो मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में लस्सी भी। तो गाइस तुम्हारा भाई लिया है लस्सी, लस्सी रेडी थी। तुम्हारा भाई ने बोला फ्रिज कि बाहर दे, और निकाली। तुम्हारा भाई ने क्या देख सकते हो गाइस, लस्सी भी कैडी वाली है, हल्के में ना लेना। लस्सी पीते रह जाओगे। जिसको लस्सी पीने गाइस आओ बढ़िया, तुम्हारा भाई पिलाएगा खुद बना के। मजा आ गया भाई, वाह भाई वाह, आग लगा दी भाई, हेल कर दिया भाई तूने दुकान वालों को, कदम डाल दिया इसमें तूने। हाँ लेकिन ये है बनाई एक नंबर भाई, तेरी जान की कसम, मजाक नहीं, बढ़िया बनी है, बेहतरीन, बहुत ही ज़्यादा अति उत्तम। लेकिन ये गाइस आप लोगों को बता दूं, गर्मी पड़ेगी बहुत ज़्यादा, भी तो पड़ी नहीं है। सबसे पहली चीज़ है ठंडा वंडा कुछ खा के चलो करो। सुबह भी बहुत से लोग निकल जाते हैं ऑफिस के लिए, बिजनेस के लिए, कोई कहाँ मतलब वगैरह वगैरह, बंदे जाते ही है यार। किसी का क्या है, किसी का अपना है, किसी का नौकरी, किसी का क्या है, किसी की छोकरी है। कुछ भाई ऑफिस जाते हैं, कुछ भाइयों का बिजनेस है, कुछ भाई अपने ऐसे उम्र के यार दोस्त बंदीबाजी करते हैं, गर्लफ्रेंड से मिलने जाते हैं, जीएफ से मिलने जाते हैं है ना। तो भाई ये सब मजाक है, थोड़ा सा अपने डाइट पे भी ध्यान दो। तो ज़्यादा हो, मेरे कहने का मतलब ये है, ठंडा वंडा लो, रायता हो गया, दही हो गई, दूध मारो, ठंडा मारो, कच्चा दूध मारो, वो भी तो भाई बता देगा बैड। ठंडा दूध मारो, कच्चा दूध मारो दबा के, कच्चा दूध ज़्यादा फायदा करता है गाइस। ओहो, कच्चे दूध के साथ तुमने केले मार लिए, ओए होए होए होए। मजा आ रहा भाई, मजा ही आ जाएगा इस। अब बकचोदी बहुत हो गई। अब तुम्हारा भाई तुम्हें सुनाता है गाना, गाना सुन, फोन कर बे इसको, मित्र वाला गाना लगा उस पे। गाना बताना गाइस किस किस को पसंद है। और तुम्हारे भाई के सॉन्ग तो अलग ही है। फ्रेश बालों के लिए Hyaluron Pure by L'Oréal Paris. You're worth it. Finest potatoes. इसके लिए कुछ नहीं। पटक तेरी लगी भीतर में, आने आने भीतर में। गाना बताओ गाइस किस किसको पसंद है, मित्र वाला। पटक तेरी लगी भीतर में, होने होने
अब एक काम कर गाइस को करता हूँ मैं बाय। मेरा चार्जर ले गया नीचे से, नीचे वाले उन्हें चार्जर पड़ा होगा, ले गया। एसी कर ऑन, लाइट कर बंद, टीवी कर बंद। भाई सब सॉन्ग सुनने का भी अपना अलग ही शो आएगा। बोले चलो गाइस, मिलते हैं आपसे इसी तरह नेक्स्ट व्लॉग के साथ, और इसी तरह गाइस बंद करेंगे। तो गाइस तुम्हारे भाई को, चैनल को लाइक करो, दिल से सपोर्ट करो, सब्सक्राइब करो और अपना प्यार दिखाओ। गाइस आपके प्यार की जरूरत है, तुम्हारा भाई आग लगा देगा। मेहनत पूरी कर रहा है, दिल से कर रहा है। मिलते हैं आपसे इसी तरह गाइस नेक्स्ट व्लॉग।